गुड मॉर्निंग बच्चों। मैं आशा करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे घर पर। आप सभी को नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। आज हम करेंगे हिंदी कविता सोने की चिड़िया। आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सोने की चिड़िया सोने के पर, सोने की चिड़िया सोने के पर, चिड़िया उड़ गई फर फर फर, चिड़िया उड़ गई फर फर फर। मोती का दाना लाई चिड़िया, मोती का दाना लाई चिड़िया, मेरी गोद में आई चिड़िया, मेरी गोद में आई चिड़िया। हम दोनों मिलकर गाएंगे, हम दोनों मिलकर गाएंगे, नील गगन में उड़ जाएंगे। नील गगन में उड़ जाएंगे। बच्चों, अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगी है, वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग द वीडियो। बाय बाय। बाय बाय।